भेजा ने ट्राली ट्रैक्टर दे दे पे तो ये दाने छाने मेरे ख्याल से लड्डी वादे था मेरे ख्याल से कमेटी वाले जेरे बंदे हैं उन्हें को आखने भाई तो अपना तुसा ना सामान सामान चो मतलब खावन पीवन का शो दे हाँ हाँ वो ट्राली दे दे पे तुसा दे पे पानी ना पूरा लाते भाई मैं इतना शौक चेक शहर सुल्तान चौक दे माशाल्लाह इनकी दुकान है मैं कहा यार थोड़ा जा जिलो सारे नाल वीडियो वगैरह भी बनवा नाल मॉल भी तो दिखे ना इतना काफ़ी खतरा है शहर सुल्तान इतना करेना वगैरह लगे करें तो दे पे सामने बात पता नहीं क्या मिट्टी छट्टी पता नहीं क्या कितनी पैनी दे पे अबू धाबी एक उदा पहुंच गए से वो बंदा दे पे तो मेरे ख्याल से 2.5 ही होता है तो बंदे देखो तो पानी चिक्का मेरे ख्याल से घर तो अस्सलाम वालेकुम मैं मोहम्मद साजिद तुसा दे पे मेरा यूट्यूब चैनल साजिद व्लॉग 33 दोस्तों आज असा वेने पे हैं शहर सुल्तान दरिया वाली बंद ते उथा असा सुने से पानी काफ़ी आ चुके ठीक है असा जुलते हैं उथों का माहौल लिखे ने ठीक है तुसा सारी वीडियो के नाल रहना ठीक है तो जी कमेटी है मतलब हुकूमत की तरफों काफ़ी लोगों को उन्हें आखे भाई इतों तुसा समान शमान अपना जरा थोड़ा खावन पीवन का है वो तुसा चाह वजो तो पहली तारीख को सिलाबी रेला वड्डा आवना है तो लिहाजा काफ़ी लोग हैं मतलब उथा आए वदन वो भी तो असा ही वीडियो में दिखेसूँ तो असा ही टाइम दे पे जुतई रोड है कारपेटर रोड बनया पे शहर सुल्तान रोड ते मौजूद खड़े से असा शहर सुल्तान दी बंद ते पहुंचते असा उथों दा तो जड़ा माहौल लिखेसूँ तुसा साडी वीडियो दे नाल रहना है इंशाल्लाह ही वीडियो दे बहुत मजा आसी असा माहौल लिखे ने अगुटे भी काफ़ी बस्तियां मतलब अम्बे ने बाग हैं वो भी तो लिखे ने आते भाई क्या हिसाब किताब है क्या मतलब हालात खराब लगते हैं अच्छा शहर सुल्तान को जैसी अच्छा कितनी है पानी मतलब इतना फुल दर्शन है पानी आ वैसे इतना ही चलो अगुटे जुलते हैं असा मोटरसाइकिल दे बहाने पे जुलते हैं तो माहौल लिखे ने अगुटे इंशाल्लाह मजा आसी तो अगू असा परेशान है सारा भी घर काफ़ी नज़दीक है शहर सुल्तान को काफ़ी खतरा है दरिया चनाब का पानी 4 दिन तो बाद इतना फुल दर्शन है मेरे ख्याल से शिकर वाले जी बंद है वो आखने थोड़े
देखो तो असा पहुंच गए से वो बंदा दे पे तो मेरे ख्याल तू चाहिए वाला वो बंदे देखो तो पानी चिक्का मेरे ख्याल घर तो ये सही मेन जगह है इतना आते भैया शहर सुल्तान केड़ी जगह है मेरे को पता का नहीं, मैं तो नवा आया बता। हाँ यार देखो क्रॉस करेंगे फिर ये घर सामने बोले कहते। अच्छा घर खाली शेल्फ और इतनी मतलब पानी आया कह नहीं था ते मुंह डिठा वने तो काफी गरीब लोग हैं जिन्हें दी खेती बाड़ी ये फसलां ने देते पे तुसा काफी खराब थी गन मुंह साइड ते भी देते पे तुसा इथा मेरे ख्याल तक हां कमान था पता नहीं क्या ये भी सुक गया पानी ते हाँ वो घर भी देते पे तुसा ये देख सकते हो तुसा जूम कर दे सो तक दिखो ये देखो घर दे विच पानी पाया गया अजा फिल फोर 4 दिन का टाइम मतलब इतना आओ बंदा वे ना पे देखो टूब चाहिए ना वे चौदह इतो तरिया मेरे ख्याल से पता नहीं कोई घर का सौदा सूद की वजह पता नहीं क्या लेना पिया ते ये माहौल इतना शहर सुल्तान दे विच 4 दिन तो बाद इतना फुल मतलब सिलाबी रेला दर्शन है असा के चलो असा अपने दोस्तों को दिखा गिनू है 4 दिन बाद पानी फुल 4 दिन बाद फुल पानी शहर सुल्तान कोई साड़ी बस्ती कोई खतरा मेरे ख्याल से दर्शन थी सी ज्यादातर बलोच नहीं बस्ती। हाँ हाँ ते जेते पे तुसा दोस्तों सा मेन जाद मौजूद है इथा मतलब जिल दरिया को जोबन हुंदा या सैलाबी रेले अंदर इथा काफी लोग उन पानी शानी देखने वास्ते आया तो उन्होंने खतरा बहु है तो तुसा भी साडी वीडियो देते बैठे हुए दुआ करे कि अल्लाह ताला इं जी आफत कने हर मुसलमान को बचावे भेजा ने ट्राली ट्रैक्टर देते पे तो तुसा ये दाने शाने मेरे ख्याल से लड्डी वधे था मेरे ख्याल से कमेटी वाले जेरे बंदे हैं उन्हें को आखने भेजो अपना तुसा ना सामान सामान चो मतलब खावन पीवन दा ते शुद्ध मेन जरा सामान होंदा हाँ हाँ वो ट्राली देते पे तुसा है ट्राली आंदी पई है ट्रैक्टर भाई उत्ते बंदे भी बैठे हैं ई साइड ते भी देखो तुसा ये पानी तुसा को फुल आ गया ये साइड रानी सारी बात ये सब ये साइड रानी पई है एक दिन तक तुसा को असा वीडियो ते दिखे सु प्लेटा वगैरह भी हैं ये तुसा देते पे बंदे आ देते तुसा को वीडियो ते दिखो ये देखो इधे पानी में तो लगता पे लेकिन हिनी पानी की जड़ी सतह है ना फिसली छिकी है वो पानी छिका इतना गरीब लोग इतना मतलब काफी उन्होंने फसल खराब थी गई छोटे अल्लाह ताला इन आफत कने बचावे 4 दिन बाद सुनिए से इतना मतलब फुल शराबी ना रेला होना काफी लोग अंदर पे मतलब पानी शानी की सतह देखने की ना ई साइड से तुम देख सकते हो कच्चे तो इलाके पे यार हिफाजत की चाहिए ना जो कि तक पानी की सतह दसी ने था के मतलब पहली फुल तक फुल थी वैसी भाई जान रक्षे दे दे पे प्लेटा माशाल्लाह लगी वते मतलब पानी दशे ना कोई पता का नहीं कई टाइम भी सिला भी ला सकते ये थोड़ा जिहा मस्दा वगैरह तो देते पे थे स्टॉप करके चलो असा के लिखा